अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आज मैं एक नए व्यू को आपके सामने लेकर आया हूं। 18 नवंबर 2025 आज H1 टावर की अपडेट है। ये हमारा क्राउन रेडी होने जा रहा है ऊपर H1 टावर का, जो कि फ्लैगशिप टावर है HMR का, और एक अमेजिंग व्यू देने जा रहा है ये इस कम्युनिटी को। तो H1 टावर की कंप्लीशन 2026 में होने जा रही है और 2026 में फैमिलीज़ यहाँ पर इंशाल्लाह शिफ्ट हो जाएंगी। तो 18 नवंबर की अपडेट है। मोर अपडेट्स के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। थैंक यू सो मच।